नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल प्रॉफिट स्टडी में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं रेलवे अप्रेंटिसशिप 2023 के अंतर्गत। आप सभी को पता है कि डिफरेंट यहाँ पे डिवीजन की तरफ से डिफरेंट यूनिट की तरफ से आपका रेलवे का अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था। और यहाँ पे बात करें सभी डिवीजन, बहुत सारे कैंडिडेट ने, हजारों कैंडिडेट ने यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किए। उसी में से एक आपका ऐसा डिवीजन है जिसका रिजेक्टेड लिस्ट आ गया है। और आप सोच कर हैरान हो गए कि छोटी छोटी गलती, हालांकि मैं वीडियो में आपको बताता हूं कि कैसे फॉर्म अप्लाई करना है, कौन कौन से लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट कि बेस्ट ऑफ 500 डालना है या फिर 600 नंबर डालना है, 500 नंबर डालना है। इसके रिगार्डिंग मैं हर एक वीडियो में आप सभी को बताता हूं कि कैसे कैसे करके आपको फॉर्म अप्लाई करना है। इसके बावजूद भी यहाँ पे देखिए 9767 9767 कैंडिडेट ने का जो फॉर्म है वो रेलवे ने रिजेक्ट कर दिया है। वीडियो के आगे हम देखेंगे कि आखिर 9767 कैंडिडेट ने क्या ऐसा गलती किया था जिसका परिणाम उनको भुगतना पड़ा, और फाइनली 9767 कैंडिडेट का जो फॉर्म है रिजेक्ट हो गया। ठीक है, इसीलिए मैं हर एक वीडियो में बताता हूं कि देखिए वीडियो को एंड तक देखा करिए। अगर आप एंड तक बने रहेंगे तो सारी जानकारी आपके पास होगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात होता है कि कौन कौन से लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, एज लिमिट क्या है, कौन कौन से ट्रेड वाले एलिजिबल है। ठीक है, तो इन तमाम तरह का जो भी छोटा छोटा पॉइंट होता है उन सभी को ध्यान में रखते हुए आपको रेलवे का अप्रेंटिसशिप का फॉर्म अप्लाई करना होता है। कोई भी अगर डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछिए, आपका रिप्लाई 100% मैं देने की जरूर कोशिश करूंगा। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। उससे पहले जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दिए ताकि हर तरह का भर्ती का इंफॉर्मेशन आप सभी को देखने को मिलते रहे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपका ये जो मेरिट लिस्ट कहां मिलेगा रिजेक्टेड वाला, तो डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर लीजिएगा, वहां पे मिल जाएगा, नहीं तो व्हाट्सएप ग्रुप पे भी मिल जाएगा। तो जितने भी कैंडिडेट व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किए, डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक मिलेगा, जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां पे भी बहुत सारे अपडेट आपको शेयर किए जाते हैं। तो सीधे हम चलते हैं इसके ऑफिशियल जो रिजेक्टेड कैंडिडेट का लिस्ट जारी किया गया, जिसमें 9767 कैंडिडेट जो शामिल है उस फाइनली लिस्ट पे चलते हैं। तो फाइनली हम आ गए हैं रिजेक्टेड कैंडिडेट के लिस्ट पे। और अगर ये बात करेंगे कि किस डिवीजन से रिलीज किया गया, तो जैसा कि आप सभी देख सकते हो, रेलवे रिक्रूटमेंट सेल साउथ सेंट्रल रेलवे SCR की तरफ से रिलीज किया गया है, जिसमें अभी तक का सबसे ज्यादा बंपर अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन निकाला गया था। 4103 पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन निकाला गया था। जब इसका लास्ट डेट ओवर हो गया था तो मैंने बताया था कि ऑल ओवर इंडिया से कितने फॉर्म अप्लाई हुए थे। तो सोचिए यहाँ पे बात करें तो 15 से 17 हजार के बीच यहाँ पे फॉर्म अप्लाई हुआ है, और इसमें से आपका 9767 फॉर्म रिजेक्ट हो गया। तो कितना कैंडिडेट का सोचिए फॉर्म एक्सेप्ट हुआ, और यहाँ पे क्या आपका कट ऑफ जाने वाला है। अगर टोटल बात करें 4103 पोस्ट पे टोटल यहाँ पे जो फॉर्म अप्लाई हुआ रिजेक्टेड कैंडिडेट लिस्ट को यहाँ पे छोड़ के, तो आपको देखने को मिलेगा 7000 के अराउंड आपका फॉर्म बचा हुआ है। ठीक है, 7000 कैंडिडेट को एक्सेप्ट किया गया। अब सोच लीजिए कि इसमें आपको क्या कट ऑफ देखने को मिलेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जब इसका लास्ट डेट इंड हो गया था तो हम आपको बताया था कि इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग जो मेरिट लिस्ट है 30 दिन के अंदर अंदर तक आपका जारी कर दिया जाएगा। और फाइनली SCR का तरफ से जो अभी तक सीन देखने में आ रहा है, जो अभी तक नोटिफिकेशन जिस रिलीज किया जा रहा है, वो देखने हमारा लग रहा है कि 30 दिन के अंदर ही आपका डीवी के रिगार्डिंग कोई ना कोई अपडेट आ जाएगा। चलिए फाइनली बात करते हैं। तो आपका यहाँ पे देखिए डिटेल्स वगैरह बताया गया कि 30/12/2022 के डेट में इसका नोटिफिकेशन जो है रिलीज किया गया था। टोटल 9467 कैंडिडेट ऑनलाइन अप्लाई आर रिजेक्टेड ड्यू टू एड्रेस प्रूफ नॉट मैचिंग लिस्ट एनक्लोजर एज द एनेक्सर 1। तो एनेक्सर 1 के तहत यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट को, ठीक है, जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे सुटेबल नहीं पाए गए, और अधिकांश जो 99% कैंडिडेट का जो फॉर्म रिजेक्ट हुआ है वो एड्रेस प्रूफ के कारण हुआ है। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि SCR का जब नोटिफिकेशन रिलीज किया गया था तो इसमें 6 राज्य वालों को ही मौका दिया गया था, और 6 राज्य के कुछ ही ऐसे डिस्ट्रिक्ट थे जिनके कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर सकते थे। पर यहाँ पे क्या किया, ऑल ओवर इंडिया से छात्र, कोई यूपी से भी अप्लाई कर दिए, कोई बंगाल से, कोई झारखंड से, कोई बिहार से, ऐसे करके भी फॉर्म अप्लाई कर दिए, जिसके कारण उनका पैसा भी बर्बाद हुआ, साथ में उनका टाइम भी बर्बाद हुआ, और उनका फॉर्म भी यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया गया। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट आपका यहाँ पे देखिए और आपको क्या क्या बताया गया है। और साथ में एक वैसे कैंडिडेट यहाँ पे ध्यान दीजिएगा जो आपको 6 राज्य में से किसी एक राज्य में बिलोंग करते हैं, किसी एक जिले में बिलोंग करते हैं, फिर भी अगर आपका फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया गया तो यहाँ पे 18/2/2023 से पहले आप इस मेल ID पे अपना जो क्वेरी है, जो अपना रिक्वेस्ट है वो कर सकते हैं। अगर इसके रिगार्डिंग आपको प्रॉब्लम होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएगा, उसके रिगार्डिंग हम आपको सेपरेट वीडियो प्रोवाइड कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या बताया गया कि फॉर रिमेनिंग कैंडिडेट ए लिंक हैज बीन सेंट
to their registered mobile and email ID for editing their application for modification if any. This link will be available from 14/2/2023 at 17 hours to 19/2/2023 at 17 hours. कहने का मतलब है कि 14 तारीख के शाम के 5 बजे से लेकर 19 तारीख के शाम के 5 बजे तक आपका मॉडिफिकेशन लिंक वर्क करेगा। अगर आपको कुछ भी सुधार करना है तो फटाफट कर सकते हैं। तो ये सारा सीन था। बाकी देखते हैं यहां से आपका जो कैंडिडेट का रिजेक्टेड लिस्ट है वो आपको जारी यहां से कर दिया जा रहा है। सबसे पहले अगर बात करते हैं तो देखिए सीरियल नंबर, एप्लीकेशन नंबर, नेम, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और आपका रेजिस्टेंस स्टेट। देखिए फॉर्म आपका क्यों रिजेक्ट किया गया, ध्यान से समझने का कोशिश करिए। जैसे यहाँ पे देखिए इनका स्टेट है उत्तर प्रदेश, ठीक है, पर ये रेजिस्टेंस एड्रेस जो डाले हैं वो आपका आंध्र प्रदेश का डाले हैं, इसके कारण फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया। क्योंकि ये जो दोनों स्टेट और रेजिस्टेंस एड्रेस दोनों आपका सेम होना चाहिए। उसके बाद हम यहाँ पे बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश का है, उसके बाद आपका तेलंगाना, देखिए यूपी वालों का, बिहार का, झारखंड का, आपको बहुत सारा ऐसा फॉर्म दिखाई देगा, महाराष्ट्र का भी, जो आपको यहाँ पे रिजेक्ट कर दिया गया। हालांकि यहाँ पे महाराष्ट्र वाले एलिजिबल ही नहीं थे फॉर्म अप्लाई करने के लिए, सिर्फ 6 राज्य के कैंडिडेट को ही मौका दिया गया था। ये जो रिजेक्टेड लिस्ट है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा, नहीं तो इसको ऑफिशियल साइट से भी जाके आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। अगर आपका भी नाम होगा तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए फाइनली अगर बात करते हैं तो देखिए हम आ गए हैं इसके पीडीएफ के लास्ट पेज पे, और जैसा कि आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं टोटल यहाँ पे 9467 कैंडिडेट हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए टोटल ये जो पेज है ये आपका 199 पेज का पीडीएफ है। आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। डाउनलोड करके अपना एक एक करके मिला लीजिएगा कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है या फिर नहीं हुआ है। अगर नहीं हुआ है तो आपके मेल पे एक यहाँ पे लिंक गया होगा, उस पर फाइनली क्लिक करके अगर आपको कोई भी मॉडिफिकेशन करना है, नाम में कुछ गलती हो गया, फादर नेम, मदर नेम में, ठीक है, मार्क्स वगैरह डालने में, फोटोग्राफ्स अपलोड करने में कोई अगर गलती हो गया तो फाइनली वहां से आप सुधार सकते हो, ठीक है। एक बार जरूर से जरूर अपना फॉर्म चेक कर लीजिएगा। अगर इसके रिगार्डिंग कोई भी आपके मन में डाउट होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर से मिलेंगे आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।